एक प्यारा सा छोटा सा स्नेक आज दब गया है किसी मिट्टी में। उसे आज हम उसकी लाइफ लाइन वापस कराएंगे। फार्म हाउस पे है हमारे, बेचारा दब चुका है। कोई बात नहीं, आई एम हियर ब्रो। वेल, उसे रेस्क्यू करना है ज़रूरी, उसकी लाइफ बचानी है। सो आई एम डूइंग समथिंग फॉर हिज लाइफ। थोड़ा दब चुका है बेचारा, वो भाग सकता है, थोड़ा डेंजर है, घबराया हुआ है, कहीं वो मुझ पे ही वार ना कर दे। बस एक सेकेंड, अभी हो जाएगा उसका खेल। आई होप उसे कुछ होगा नहीं, उसे हर्ट नहीं होने दूंगा मैं। ओके, वो बुरी तरह फंस चुका है, दब चुका है। ओहो, वो कहीं पे भी भाग सकता है। सॉरी, वीडियो थोड़ा सा उतना अच्छा नहीं आएगा, मिलेगा वहाँ पे। ओहो, मेरे पास ही आ सकता है। सो हियर, हैव अ नाइस लाइफ ब्रो, गुड डे। वो अपनी केचुए उतारने, आई थिंक, ओह सॉरी सॉरी। ओहो, इट्स टू डेंजरस। सो हियर, गो, जी लो भाई मेरे। हैव अ नाइस डे ब्रो, हैप्पी एंडिंग, टेक केयर, लव यू स्नेक बाबा।